Good afternoon, Your Royal Highness, Prince Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud, Crown Prince, Vice President of the Council of Ministers and Minister of Defense of the Kingdom of Saudi Arabia, Prime Minister Sri Narendra Modi ji, ministers, distinguished guests, members of the media, ladies and gentlemen. I welcome you to today's ceremony where five documents will be exchanged. First, we have the Memorandum of Understanding on investing in the National Investment and Infrastructure Fund between the Government of the Republic of India and the Government of the Kingdom of Saudi Arabia. This will be exchanged on the Kingdom of Saudi Arabian side by His Excellency Mr. Khalid Abdulaziz Al Falih, Minister of Energy, Industry and Mineral Resources, and on the Indian side by Srimati Sushma Swaraj, Minister of External Affairs. Number two, Memorandum of Understanding on Cooperation in the Field of Tourism between the Ministry of Tourism of the Republic of India and the Saudi Commission for Tourism and National Heritage of the Kingdom of Saudi Arabia. This will be exchanged on the Kingdom of Saudi side by His Excellency Mr. Adel A.M. Al-Jubair, Minister of State for Foreign Affairs, and on the Indian side by Shri T.S. Tirumurthy, Secretary of Economic Relations in the Ministry of External Affairs. We then have the Memorandum of Understanding between the Government of the Republic of India and the Government of Saudi Arabia for cooperation in the field of housing. This will be exchanged on the Saudi Arabian side by His Excellency Dr. Majid Abdullah Al-Qasabi, Minister of Commerce and Investment, and on the Indian side by Sri Ahmed Javed, Ambassador of India to the Kingdom of Saudi Arabia. Number four, Framework Cooperation Program between Invest India of the Republic of India and the Saudi Arabian General Investment Authority on enhancing bilateral investment relations. This will be changed on the Kingdom of Saudi Arabian side by His Excellency Dr. Majid Abdullah Al-Qasabi, Minister of Commerce and Investment, and on the Indian side by Sri Ahmed Javed, Ambassador of India to the Kingdom of Saudi Arabia. Number five is a MOU for cooperation on broadcasting between Prasar Bharati Corporation of India and Saudi Broadcasting Corporation for exchange of audio-visual program. This will be exchanged on the Saudi Arabian side by His Excellency Mr. Turki Abdullah Shabana, Minister of Media, and on the Indian side by Sri Ahmed Javed, Ambassador of India to the Kingdom of Saudi Arabia. Excellencies, we are delighted to announce that the Kingdom of Saudi Arabia has signed the framework agreement of the International Solar Alliance. With this, the Kingdom of Saudi Arabia will be the 73rd country signing the framework agreement. I would like to invite His Engineer Khalid Abdulaziz Al Falih, Minister of Energy, Industry and Mineral Resources of the Kingdom, to hand over the agreement to Sri Upendra Tripathi, Director General, International Solar Alliance. Excellencies, this concludes the signing of agreement ceremony. I now request the spokesperson of the External Affairs Ministry to conduct the proceedings. Thank you. Good afternoon, ladies and gentlemen. I welcome you all to this event. To begin the proceedings, may I request the Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi ji, to deliver his statement to the media. Your Royal Highness, Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Al Saud Sadeki, Marhaba Bikum Fil Hind. Friends,
भारत में उनके पहले राजकीय दौरे पर रॉयल हाइनेस और उनके डेलीगेशन का स्वागत करते हुए बहुत खुशी हो रही है। भारत और सऊदी अरब के आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक संबंध सदियों पुराने हैं और यह सदैव सौहार्दपूर्ण और मैत्रीपूर्ण रहे हैं। हमारे लोगों के बीच के घनिष्ठ और निकट संपर्क हमारे देशों के लिए एक सजीव सेतु यानी लिविंग ब्रिज है। हिज मैजेस्टी की और रॉयल हाइनेस आपकी व्यक्तिगत रुचि और मार्गदर्शन से हमारे द्विपक्षीय संबंधों में और भी प्रगाढ़ता, मधुरता और शक्ति आई है। आज 21वीं सदी में सऊदी अरब भारत के सबसे मूल्यवान स्ट्रेटेजिक पार्टनर्स में है। यह हमारे विस्तृत पड़ोस में है, एक करीबी दोस्त है और भारत की ऊर्जा सुरक्षा का महत्वपूर्ण स्रोत भी है। 2016 में सऊदी अरब की मेरी यात्रा के दौरान हमने अपने संबंधों को विशेष रूप से ऊर्जा और सुरक्षा के क्षेत्रों में कई नए आयाम दिए थे। आपसे अर्जेंटीना में 2 माह पहले हुई मुलाकात के परिणाम स्वरूप सुरक्षा, व्यापार और निवेश के क्षेत्रों में हमारी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के सार ने नया विस्तार लिया है। मुझे खुशी है कि आपके सुझाव की रूपरेखा के अनुसार हम द्विवार्षिक शिखर सम्मेलन और स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काउंसिल की स्थापना के लिए सहमत हुए हैं। इनसे हमारे संबंधों को मजबूती, गति और प्रगति का लाभ मिलेगा। फ्रेंड्स, आज हमने द्विपक्षीय संबंधों के सभी विषयों पर व्यापक और सार्थक चर्चा की है। हमने अपने आर्थिक सहयोग को नई ऊंचाइयों पर ले जाने का निश्चय किया है। हमारे अर्थतंत्र में सऊदी अरब से संस्थागत निवेश को सुविधाजनक बनाने के लिए हम एक ढांचा स्थापित करने पर सहमत हुए हैं। मैं भारत के इंफ्रास्ट्रक्चर में सऊदी अरब के निवेश का स्वागत हूं। योर रॉयल हाइनेस, आपके विजन 2030 और आपके नेतृत्व में हो रहे आर्थिक सुधार भारत के प्रमुख कार्यक्रमों में जैसे मेक इन इंडिया, स्टार्टअप इंडिया के पूरक है। हमारे ऊर्जा संबंधों को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप में तब्दील करने का समय आ गया है। दुनिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी और स्ट्रेटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व में सऊदी अरब की भागीदारी हमारे ऊर्जा संबंधों को बायर सेलर रिलेशन से बहुत आगे ले जाती है। हम अक्षय ऊर्जा के क्षेत्रों में अपने सहयोग को मजबूत करने पर सहमत हुए हैं। हम इंटरनेशनल सोलर अलायंस में सऊदी अरब का स्वागत करते हैं। परमाणु ऊर्जा के शांतिपूर्ण उपयोग, विशेष रूप से वाटर डिसेलिनेशन और स्वास्थ्य के लिए हमारे सहयोग का एक और आयाम होंगे। विशेषकर अपने स्ट्रेटेजिक वातावरण के संदर्भ में हमने आपसी रक्षा सहयोग को मजबूत करने और उसका विस्तार करने पर भी सफल चर्चा की है। पिछले साल भारत सऊदी अरब में प्रतिष्ठित जनाद्रिया समारोह में गेस्ट ऑफ ऑनर था।
आज हमने अपने सांस्कृतिक संबंधों को और मजबूत करने का लक्ष्य रखा है। व्यापार और पर्यटन को बढ़ाने हेतु सऊदी अरब के नागरिकों के लिए ई वीजा का विस्तार किया जा रहा है। भारतीयों के लिए हज कोटे में वृद्धि के लिए हम हिज मैजेस्टी और रॉयल हाईनेस के बहुत बहुत आभारी हैं। 2.7 मिलियन भारतीय नागरिकों की सऊदी अरब में शांतिपूर्ण और उपयोगी उपस्थिति हमारे बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी है। रॉयल हाईनेस ने सऊदी अरब की प्रगति में उनके सकारात्मक योगदान की प्रशंसा की है। आपने हमेशा उनकी भलाई का ख्याल रखा है, इसके लिए उनका आभार और दुआएं हमेशा हमेशा आपके साथ है। फ्रेंड्स, पिछले हफ्ते पुलवामा में हुआ बर्बर आतंकवादी हमला इस मानवता विरोधी खतरे से दुनिया पर छाए कहर की एक और क्रूर निशानी है। इस खतरे से प्रभावशाली ढंग से निपटने के लिए हम इस बात पर सहमत हैं कि आतंकवाद को किसी भी प्रकार का समर्थन दे रहे देशों पर सभी संभव दबाव बढ़ाने की आवश्यकता है। आतंकवाद का इंफ्रास्ट्रक्चर नष्ट करना और इसको समर्थन समाप्त करना और आतंकवादियों और उनके समर्थकों को सजा दिलाना बहुत जरूरी है। साथ ही अतिवाद के खिलाफ सहयोग और इसके लिए एक मजबूत कार्य योजना की भी जरूरत है, ताकि हिंसा और आतंक की ताकतें हमारे युवाओं को गुमराह न कर सके। मुझे खुशी है कि सऊदी अरब और भारत इस बारे में साझा विचार रखते हैं। फ्रेंड्स, पश्चिम एशिया और खाड़ी में शांति और स्थिरता सुनिश्चित करने में हमारे दोनों देशों के साझा हित है। आज हमारी बातचीत में इस क्षेत्र में हमारे कार्यों में तालमेल लाने और हमारी भागीदारी को तेजी से आगे बढ़ाने पर सहमति हुई है। हम इस बात पर भी सहमत हुए हैं कि काउंटर टेररिज्म, समुद्री सुरक्षा और साइबर सुरक्षा जैसे क्षेत्रों में और मजबूत द्विपक्षीय सहयोग दोनों देशों के लिए लाभ होंगे। योर रॉयल हाईनेस, आपकी यात्रा ने हमारे रिश्तों के तेज विकास को एक नया आयाम दिया है। मैं एक बार फिर हमारे निमंत्रण को स्वीकार करने के लिए रॉयल हाईनेस का शुक्रिया अदा करता हूं। मैं उनके और प्रतिनिधि मंडल के सभी सदस्यों की भारत में सुखद प्रवास की कामना भी करता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सर। इट इज नाउ माई प्लेजर टू इन्वाइट हिज रॉयल हाइनेस प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान क्राउन प्रिंस ऑफ सऊदी अरेबिया टू डिलीवर हिज स्टेटमेंट टू द प्रेस। बहुत बहुत धन्यवाद माननीय प्रधानमंत्री जी। ये मेरी पहली विजिट है इंडिया के लिए। मैं इससे पहले भारत आ चुका हूं, लेकिन डेलीगेशन के हेड के हिसाब से ये मेरी पहली विजिट है। हमने सुबह ही बातचीत की है कि हमारा और सऊदी अरब का जो रिलेशन है बहुत हजारों साल पुराना है, बल्कि इतिहास से भी पुराना है। और ये जो हमारे रिश्ते हैं उनमें शामिल है, और इस इन पुराने संबंधों ने पिछले 50 सालों में और प्रगति हासिल की है और उसको मजबूती अता हुई है। हमारे पास अभी बहुत सारे अवसर हैं और हमारे हित जो है वो बराबर है, एक तरह के हैं, चाहे वो एनर्जी हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, या टेक्नोलॉजी में हो, या कल्चर हो, या सोशल सेक्टर हो। दोनों सरकारें मिलकर
हम एक स्ट्रेटेजी बना सकते हैं, कॉमन प्लानिंग कर सकते हैं। सऊदी अरब आप 2016 में तशरीफ लाए और 2016 के बाद से अभी तक बहुत सारी कामयाबियां हमने सफलताएं हासिल की हैं और तकरीबन 44 बिलियन डॉलर का हमने इन्वेस्टमेंट किया है और हम पेट्रोकेमिकल्स और दूसरे क्षेत्रों में भी हम डाइवर्सिफाई कर रहे हैं, स्टोरेज में भी हम काम कर रहे हैं और हम हिंदुस्तान के साथ भारत के साथ कोऑपरेशन करना चाहते हैं। इससे हमारे एक नया आयाम मिलेगा, एक नए दिशा में हम आगे बढ़ेंगे। हम जानते हैं कि भारत जो आईटी सेक्टर में काफी मजबूत है और हमने सऊदी अरब में आईटी सेक्टर में काफी इन्वेस्टमेंट किया और उससे हमें काफी फायदा भी हुआ। हम समझते हैं कि भारत में जो अपॉर्चुनिटीज हैं वो 100 बिलियन से ज्यादा हैं और हम चाहते हैं कि हम सऊदी अरब के साथ मिलकर इन्वेस्टमेंट्स को दोनों देशों के लिए फायदेमंद बनाएं। दोनों देशों के बीच के जो संबंध हैं, भारतीय जो वर्कर्स हैं जो वहाँ के लोग हैं जो हिंदुस्तान में हैं, दोनों के लिए फायदे की बातें हो रही हैं। जहाँ तक एक्सट्रीमिज्म और टेररिज्म की बात है जो हमारे कॉमन कंसर्न है, हम ये बात बताना चाहते हैं भारत को बताना चाहते हैं कि हम आपके साथ हर तरह का कोऑपरेशन करेंगे, चाहे वो इंटेलिजेंस शेयर हो और न सिर्फ भारत बल्कि सारे जो हमारे आसपास हैं सबके साथ मिलकर काम करेंगे, जो हमारे आने वाली पीढ़ियों के लिए भविष्य रोशन भविष्य को सिक्योर करेंगे। हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं, आपने जो पॉजिटिव रोल प्ले किया है। मैं भारत का और भारत की सरकार का और यहाँ के लोगों का बहुत ज्यादा आपके स्नेह और सद्भाव के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं। थैंक यू। दिस कंक्लूड्स द प्रेस इवेंट। थैंक यू ऑल फॉर जॉइनिंग।